चाय रखें। आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा मेरी तरफ इशारा देखें जल्दी से, इस तरफ पहाड़न है, इस तरफ, और उसके ऊपर ना इस तरह का गुंबद होगा छोटा सा, इस तरह जितना मैंने इशारा किया तकरीबन इतना ही है, इतना गुंबद होगा, उसके अंदर सुराख होगा, सुराख होल, इस तरह गुंबद, उसके अंदर सुराख, ये वो मकाम होगा मकाम ज़बिया इस्माइल, जहाँ हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को ज़िबा करने के लिए लिटाया गया था। जिस मेरी माँ बहन बुजुर्ग भाई को नजर नहीं आएगा वो मुझे आवाज देगा, बेटा राशिद मुझे नजर नहीं आया, वो मैं आपको दिखाऊंगा। मेरी किसी माँ बहन बुजुर्ग भाई की ज़ियारत ना रहे, ये आपने मुझे बता देना है। जी आपके उल्टे हाथ पे, अच्छा आपको मालूम है एक चीज मैं आपके